हेलो फ्रेंड्स, ये है मेरी क्लासिक 650। अब वैसे तो ये भाई नॉर्मल 350 जैसी ही दिखती है, पर जब रोड पे चलती है तो लोगों का ध्यान तब खींचती है जब इसका ट्विन सिलेंडर इंजन आवाज़ करता है। क्योंकि 350 के कंपैरिजन इसकी जो साउंड है वो थम्पी ना होके कहीं ना कहीं रंबल वाली है।